नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू मॉडर्न नेचुरोपैथी। दोस्तों, मैं हूँ नेचुरोपैथ संतोष आम्बेकर। एक्चुअली थोड़ी सर्दी हो गई है। आपको दिखाई नहीं दे रहा है मेरा थ्रोट, लेकिन पूरा लाल हो गया है, छींकें आ रही है। तो अभी जो अजवाइन होता है ना, तो उसको ये देखिए, तो उसका धुआं करना है अजवाइन का। दोस्तों, अगर आपको डॉक्टर से बचना है, हॉस्पिटल से बचना है, तो आपको ये सब घरेलू नुस्खे जो है, जो नेचुरोपैथी के, वो आपको अपनाने पड़ेंगे। नहीं तो हॉस्पिटल क्लिनिक में बहुत सारे खर्चे होते हैं, लाखों में खर्चे होते हैं। ये देखो, नाक में से पानी आ रहा है। तो इसका और आपका बुखार, जो भी कफ है, सर्दी है ना, वो आप 2 दिन में आपका है ना निकल जाएगा। ठीक है, तो इसके साथ आपको गार्गल करना है, फिर नाक में नस्य ड्रॉप डालना है, और हर्बल टी है मॉडर्न नेचुरोपैथी की, वो पीनी है। ठीक है, और जो योगा एक्सरसाइज और बाकी जो रूटीन होता है ना, तो वो करना है। फास्टिंग अगर करेंगे तो अच्छा है। ठीक है दोस्तों, तो नेचुरोपैथी को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है अगर आपको हॉस्पिटल, डॉक्टर, मेडिसिन, स्टेरॉइड्स, केमिकल सबसे अगर बचना है तो। ओके दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।